तो दोस्तों सबसे पहले आप ये साउंड सुनिए। अब ये साउंड सुनिए। तो दोस्तों है ना कितने अमेजिंग साउंड इफेक्ट। तो दोस्तों अगर आप भी सोच रहे हैं कि ये मैंने कहाँ से डाउनलोड किए, और अगर आप भी अपनी फनी वीडियो या फिर कॉमेडी वीडियो में ऐसे साउंड इफेक्ट लगाना चाहते हैं, और अगर आपको ऐसे साउंड इफेक्ट नहीं मिल रहे और अगर आप सोच रहे हैं कि मैं ऐसे साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड कर सकता हूँ, तो दोस्तों आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसा तरीका बताने जा रहा हूँ जिससे आप बिल्कुल आसानी से ऐसे साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं और आराम से अपनी वीडियो में यूज़ कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल भी कॉपीराइट फ्री होने वाले हैं, यानी कि अगर आप इन साउंड को डाउनलोड करते हैं और अपनी वीडियो में यूज़ करते हैं तो आपके वीडियो पर कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा, क्योंकि ये पूरी तरह से कॉपीराइट फ्री होने वाले हैं दोस्तों। तो चलिए करते हैं आज की इस वीडियो को शुरू और आपको बताते हैं आप कैसे आराम से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि मैं ऐसी आपको महत्वपूर्ण जानकारी वाली वीडियो बनाता रहता हूं। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को भी लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए करते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू। तो दोस्तों कॉपीराइट फ्री फनी साउंड डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले कर लेना है अपनी गूगल के सर्च बार को ओपन, या फिर आप क्रोम ब्राउज़र पर भी जा सकते हैं और यहाँ पर आपको सर्च कर देना है माई इंस्टेंस। आप अच्छे से देख लीजिए, इसी को सर्च करना है और इसके बाद जो पहले नंबर की वेबसाइट है उस पर कर देना है क्लिक। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये यहाँ पर बहुत सारे साउंड इफेक्ट आ चुके हैं। तो चलिए मैं आपको क्लिक करके बता भी देता हूँ। ये जो लाल लाल वाले हैं, तो देखा दोस्तों आपने कितना अच्छा साउंड इफेक्ट है ना। चलिए आपको एक और सुना के दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों कितना अच्छा साउंड इफेक्ट मिल रहा है ना। इसके अलावा और भी यहाँ पर साउंड इफेक्ट हैं, जैसे कि आप ये सुन सकते हैं। एक और सुनिए। इसी तरह के आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट यहाँ पर मिल जाएंगे। तो आप देख लेना आपको कौन से साउंड इफेक्ट की ज़रूरत है और आप उसको डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के लिए दोस्तों आपको कर देना है सिंपल सा, इस पर क्लिक और थोड़ा सा ऊपर करेंगे तो आपको यहाँ पर डाउनलोड करने के लिए मिल जाएगा डाउनलोड बटन का ऑप्शन। देख सकते हैं आप, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा डाउनलोड MP3। सिंपल सा आपको करना है इस पर क्लिक और देख सकते हैं आप यहाँ पर हमारी फ़ाइल डाउनलोड भी हो गई। तो चलिए दोस्तों अब आपको बता देते हैं कि हमारी फ़ाइल कहाँ डाउनलोड हुई है। इसको देखने के लिए हमें जाना है अपने माय फाइल्स के ऑप्शन पर। हर मोबाइल की अलग अलग सेटिंग होती हैं, तो आप अपने हिसाब से देख लेना। फ़िलहाल मेरे मोबाइल में माय फाइल्स का ऑप्शन और मैंने इसको खोल लिया है। अब इसके बाद हमें जाना है ऑडियो पर, और आप देख सकते हैं जो हमने अभी डाउनलोड किया था वो पहले ही नंबर पर दिख रहा है, ये आप सुन भी सकते हैं। तो देखा दोस्तों आपने, ये हमारा अब हो चुका है। तो चलिए दोस्तों अब आपको बता देते हैं कि आपको यह साउंड इफेक्ट कैसे यूज़ करना है अपनी वीडियो में। इसके लिए मैं अपने ऐप को ओपन करूंगा, क्योंकि मैं करता हूं VN से एडिटिंग। आप जिस भी ऐप से एडिटिंग करते हैं उसको ओपन कर लेना, और यहाँ से मैं अभी फ़िलहाल एग्जांपल के लिए कोई सी वीडियो कर लेता हूँ सिलेक्ट, और मैंने कर ली इस वीडियो को सिलेक्ट। चलिए आपको बताते हैं साउंड इफेक्ट ऐड करके। इसके बाद हमें करना है म्यूज़िक पर क्लिक और यहाँ चले जाना है अपने म्यूज़िक पर, और यहाँ से मैं कर लूँगा इसको सिलेक्ट। तो चलिए अब आपको बताते हैं इसको चलाकर। तो देखा दोस्तों आपने कितना इजी है इसको अपनी वीडियो में यूज़ करना। तो आप भी इसी तरह से डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी वीडियो को यूज़ कर सकते हैं दोस्तों।